Formally, on behalf of the SP Mangali's Velinkar Institute of Management, let me extend a very warm welcome to Sharmila Ji Oswal, Chairman of the Jito Ladies Wing, an entrepreneur, a true warrior, and having exposure to variety of geographies, variety of businesses, an example of what it means about learn, earn, and return to the community, to the society. Sharmila ji, on behalf of Velinkar Institute, let me welcome the audience and the participants here. So this is a combination of our students from our MBA programs, from our entrepreneurship and family managed business program at the Velinkar Institute. For almost 20 years now, we run an entrepreneurship and family business where students from across the country come to us for a period of 7 days. They learn new things from our faculty, from experts like you, and then they go back and implement and create businesses and continue their family legacies. And a lot of startups and our alumni and our academicians who are here today to really listen to you and your inspiring story. And we have people from India, and I can see a lot of your followers on my other channels across the world who are here to really listen to you. So friends, I'm going to keep now the show in hands of Sharmila ji, and I don't want to keep it very formal. It being a Saturday evening, I want to keep it like a story, and it's a story of a warrior. It's a story of from being from zero to becoming a hero. It is a story today about how one with its own determination, passion, and the level of risk one takes, the level of returns one achieves. So that is what Sharmila is going to tell us. She's also going to share some interesting examples on entrepreneurship. She's going to tell us what she's doing in her Jito vertical, in her Green Energy Foundation, how she's been incubating and supporting startups, entrepreneurs, women entrepreneurs. So that is all about today. So initially, maybe madam, I would like you to start with your journey from a very, very small, humble, rural background to conquering across the globe in the areas which you do. So welcome, madam, and all over to you now. Namaste. In fact, I'm going to speak in both the language. In fact, I speak very yes, Marathi. Hindi, Marathi, English and Gujarati. Yes, because yes. Across the country. Jai Sri Krishna, Jai Jinendra, Sadar Pranam. सगळ्यांना माझा नमस्कार और सब सबको यहाँ देख के मुझे बहुत खुशी है. जैसे समीर ने बताया कि वी स्कूल इज डूइंग अ वंडरफुल एंटरप्रेन्योरियल प्रोग्राम्स एंड आई हैव सीन लॉट ऑफ स्टूडेंट्स सक्सेसफुल बिजनेस एंटरप्रेन्योर्स. आई हैव मेट देम एंड आई मायसेल्फ हैव अटेंडेड सम ऑफ द प्रोग्राम्स ऑफ वी स्कूल. सो इट्स वेरी एक्साइटिंग एंड वेरी वेरी इम्प्रेसिव. As Sameer has told me that the journey from zero to shiro, Sameer, I think every woman goes through the same journey. It's not that only Sharmila Oswal has gone through. It's only the thing is I'm blessed and I'm privileged that, you know, V-School has invited me or I'm getting these opportunities. But there are thousands and thousands of Sharmilas in the across this, you know, world, rural India, where they want to come out. And I think education is the only tool through which they can come out. आणि वी स्कूल सारखे प्लॅटफॉर्म जेव्हा असतात तेव्हा त्यांना एक खूप चांगल्या पद्धतीने ते लोक त्यांच्या त्यांची जी सिच्युएशन आहेत किंवा जे काही हर्डल्स आहेत ऑब्स्टिकल्स आहेत ते बाहेर येऊ शकतात. सो सिमिलरली माय जर्नी वॉज बीन एक्स्ट्रीमली डिफिकल्ट. नथिंग केम इझी. जेव्हा यु नो पीपल सी मी लाईक दिस अँड दे सी माय हार्वर्ड और ऑक्सफर्ड और यू के बॅकग्राऊंड दे फील दॅट आय बॉर्न विथ यु नो सिल्वर स्पून अँड बिईंग अगेन फ्रॉम मारवाडी और राजस्थानी फॅमिली एव्हरीबडी थिंग्स दॅट एव्हरीथिंग इज गिफ्टेड बाय गॉड. बट इट्स नॉट लाईक दॅट. Not a single rupee after my 10th standard. In fact, if agar aap sabko pata hoga to chauthi mein aur saatvi mein scholarships hote the, matlab hamare zamane mein to tab us zamane mein 60 rupees milte the aur 10th mein agar merit mein the because I came in a board to 500 rupees milte the. Wo 500 rupees mere ILS law college education pe lage hai. 300 rupees fee thi wo time. So jo risk and reward, I think Sameer is going to come up with that. So life mein 300 रुपए और ये जो स्कॉलरशिप के पैसे थे तो 10th के बाद जिंदगी में कभी भी एक रुपया भी पेरेंट्स से नहीं लिया, हस्बैंड से नहीं लिया. एंड इट वॉज बीन ऑलवेज अ वेरी यू नो चैलेंजिंग जर्नी टू हैव दिस एजुकेशन एंड एजुकेशन के साथ साथ बिजनेस डेवलपिंग एज एन एंटरप्रेन्योर
and extraordinary difficult journey, but I'm extremely happy to overcome these obstacles, learning, and I think this has become the real wisdom after all these years. Absolutely inspirational, but then actually what did you do from your school days, college days? Because I see you from a rural area, then going to Oxford and being a principal at a law college. So it's, you know, we want to know that journey and what obstacle you faced and what was your mindset actually? It's about the mindset of a warrior. What was it? What you wanted to achieve? The real mind is I was born an unwanted girl child. My parents were very great and they accepted me, but as you know, grandparents and families join families, and so that, you know, bitterness was in my heart all the time. I'm a part of six siblings, so the last born as a girl child, and somehow every time, you know, it's like ek word, ek serial aati thi, utran, to jise bade bhai badi behne, to you know sab kuch men, you know, it's like men dominated society, and that too I born in a, you know, conservative family. But the good part was my parents were quite liberal, but kya hota hai us zamane mein grandparents ka dabav bahut rehta tha, to bahut sari cheeze na chahte hue karni padi, ghar chhodna pada umr ke 14 saal mein, main ghar se bhag gayi. In fact my mother was an inspiration, mother ne mujhe injection diya ki bhag ja beti, it's like that movie Dilwale Dulhaniya Le Jayenge ki beti apni kariye, usme kehti hai ki bhai uske sath bhag ja, idhar meri mummy kehti hai ki beta ye is tarah mar jayegi, ye hum bhi aise hi mar gaye, narak hai, bhag ja. So my mother was a big instrumental for my education, kyunki use ye pata tha ki jab tak meri beti padhegi nahi wo kuch nahi kar payegi, apne pairon pe khadi nahi hogi तो हमारे जैसे बन पाएगी. ये बहुत बार नहीं बता पाती हूँ बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पे, बट आज मैं वी स्कूल के प्लेटफॉर्म पे मैं इसलिए बताना चाहती हूँ क्योंकि लड़कियों का एजुकेशन किस लिए इम्पोर्टेंट है. और मेरा भी कुछ हालात ऐसे थे तो घर से भाग जाना पड़ा, एंड आई स्टेज ऑर्फन टू ईयर्स विथ, इनफैक्ट मैं कहना चाहूंगी डेमोग्राफ ऑफ इंडिया, जो गोखले इंस्टीट्यूट के डीन रह चुके हैं डॉक्टर वसंत प्रभाकर पेठे, अब बाबा नहीं है, पर बाबा के साथ रिसर्च सीखा मैंने 2 साल. ऑर्फन इनफैक्ट झूठ बोला क्योंकि कृष्ण की एक कहानी गीता में बताते हैं कृष्णा कि कोई झूठ अच्छे के लिए बोलना हो तो वो पाप नहीं है. तो मैंने अपने दिल में बात कही कि मुझे अगर मैं कहूंगी कि मैं एक करोड़पति बाप की बेटी हूँ, मैं एक बहुत बड़े फैमिली से हूँ, तो कोई मुझे नहीं करेगा. तो उनका एक पेपर में एड आया था कोकन के कि आमाला एक मुलगी दत्तक घ्यायची आहे जिला कुणी नहीं है. सो माई स्टोरी वॉज मैं वो पेपर का कातरण घेऊन मी आले, मी बाबांकडे गेले, मी म्हटलं बाबा माझं कोणी नाही आहे. So he was been an educationist, demographer. Sir, त्यांच्याकडे मी 2 वर्ष राहिले आणि माझ्या जीवनाचा प्रवास सुरू झाला. त्या याच्यात डॉक्टर सत्यरंजन साठे अथॉरिटी ऑफ ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह लॉ, ILS लॉ कॉलेज प्रिन्सिपल होते. नाउ यु नो इज अ लिजंड इन द लॉ अथॉरिटी. ही ऑल्सो अडॉप्टेड मी बिकॉज माझ्याकडे पैसे नव्हते. मी त्यांना जाऊन सांगितलं की सर माझ्याकडे पैसे नाही, आय एम फ्रॉम अलिबाग कोंकण रिजन, पोयनाड इज अ स्मॉल विलेज 15 किलोमीटर फ्रॉम अलिबाग, वडखळ पेण पोयनाड. सो आय एम फ्रॉम पोयनाड आणि एक मराठी मीडियम मधून पण मी बोर्डात आलेले होते. माझे अकॅडमिक्स खूप छान होते. ILS लॉ कॉलेजमध्ये त्यावेळेला 300 रुपयाची फीज होती. तर डॉक्टर सत्यरंजन साठे वॉज व्हेरी इम्प्रेस्ड. मी त्यांना म्हटलं सर जसं सुभाषचंद्र बोस म्हणतात की तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आझादी दुंगा, आणि मी त्यांना हे सांगितलं सर की मला तुमच्या पदरिया, मी तुमच्या कॉलेजचं नाव रोशन करून दाखवेन, ILS लॉ कॉलेजचं नाव जगावर आणून दाखवेन. And he was very happy. And my journey started with ILS Law College like that. And after that also for the scholarship, I got 28 lakhachi mala shishyavritti milali for LLM. Tar tyasathi suddha majhyavar khup kahi ashe discrimination vhayche, karan marriage nantar mi te kelo. Tar galyat mangalsutra asaycha, dokyat padar asaycha, ani convent chi mula asaychi, Bangalore, Delhi, Kerala. Ani mi marathi medium chi mulgi. Tar mala khup avela ashe adchani yaycha. बट गॉड इज वेज ग्रेट दॅट. आणि त्यावेळेला इंग्रजी माध्यम असल्यामुळे मला खूप अडचणी आल्या, इंटरव्ह्यूत मी फेल व्हायचे. तर मी स्वतःला एवढं तयार केलं की BBC, इंग्लिश न्यूज पेपर, टाइम्स ऑफ इंडिया पछाडून टाकलं आणि स्वतः एवढी तयार झाली मी इंटरव्ह्यूजला, ब्रिटिश गव्हर्नमेंटच्या किंवा शेवनिंग शिष्यवृत्त्याच्या होत्या, फुलब्राईटची जी स्कॉलरशिप होती. आय प्रिपेअर्ड माय सेल्फ सो वेल की कोणाला कधी वाटलंच नाही की मी मराठी मिडियमची आहे. सो medium of instruction cannot be your barrier to get any kind of achievement in your life. So that was the my first, I think, you know, understanding. It is my own experience. I'm not sharing anything what I've read in the book, but I've gone through it.
So this all troublesome journey, but I could get the scholarship of 28 lakhs. And then the journey from Oxford to Harvard has been, everything is on scholarship. Even Singapore government invited me to do a couple of programs on the governance policy. So everything, dokyat ekas hota ki baba mala je kai karayche the maja damavar karayche me apne stand pe karna mujhe main apni himmat pe karungi. So, and being polite, not that, you know, arrogance and okay, you know, who cares or I don't care, ki I am having fun. Nothing like that. And Sameer, I want to really tell you, during my 5 years of law college, every competition I used to take part, because dokyat hai na keeda hota. Ki pratyek competition madhe je kai award asayacha, prize asayacha, ani mala sathe saranna dakvayacha hota, ki sir, I can prove as an asset because you have trusted me. Giving admission to ILS college with no fees scholarship, and I will prove myself to be an asset to the college. Ani je ILS college cha bahir library cha bahir maze naav ahe ani mi te karun dakho. So now what next? What are you even, what are you currently doing? You know, what is keeping you busy currently? Well, water governance is my always specialty, environment, energy. I work with farmers, agriculture. So as you know, vocal to local farmers, and gelya dashka pasun, manje do did dashak ni manen 15 varsha pasun. I'm working with farmers. So Dungarpur farmers, Rajasthan, Maharashtra, Purandar Jilla, red zone. So I'm working with the all water issues, water conflicts, then the produce, then the maintaining the soil to the organic agriculture, creating the employment, livelihoods, and basically farmers to get the justice to their produce. And as in between things are there where they get, you know, not proper justice to their crops. Even in the water, they are not trained that which crop should take, technology. So I'm working on all that how I can empower the farmers, tribal farmers, and you know, how मेरे भारत के मेरे देश के मिट्टी को कैसे बचा सकती हूँ सारे केमिकल्स फर्टिलाइजर से पेस्टिसाइड से. तो वो भी मैं कि मेरे अपने देश की धरती को मिट्टी को मुझे बचाना है, एंड दैट इज माय मिशन. बट नाउ मैडम, व्हेन यू डील विद द रियली द रूरल सेक्टर, अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर, हाउ डू यू मैनेज टू रिलेट टू देम, हाउ डू यू कोलैबोरेट, व्हाट इज द प्रोसेस दैट यू आर डूइंग? Because as we all understand, again, you know, we have a lot of entrepreneurs who are listening to us, and the big market is in rural India. It's not in the cities anymore. Absolutely. You know, and the growth is going to come from tier 2, tier 3 and rural. And we have somebody like you, who already works in dealing with rural producers and rural consumers. So, you know, many of our entrepreneurs are interested to reach out to that market. Right. What are the skills one requires to deal with an unorganized, illiterate market? The most important thing is your language, your medium, your, you know, how you relate to them. Now, in my case, positively, I'm from Konkan, and my blessing ye hai mere saath, कि मैं मराठी बहुत अच्छा बोलती हूँ, मैं हिंदी बहुत अच्छा बोलती हूँ, मैं गुजराती बहुत अच्छा बोलती हूँ, मैं राजस्थानी बहुत अच्छा बोलती हूँ, इंग्लिश. तो जब जैसा देश वैसा भेस. आप अगर महाराष्ट्र किसी गांव में जाके आप एकदम बिल्कुल सोफिस्टिकेटेड वर्जन अपनाएंगे तो वो फार्मर खेडूत जो है वो आपको दूर रखेगा, वो वापस आएगा भी. सो आप मुझे भी स्क्रीन पे ये देख रहे हैं, पर जब मैं गांव में काम करती हूँ ये अवतार आपको नहीं दिखेगा. मैं बिल्कुल एक गांव वाली दिखती हूँ, आपको लगेगा भी नहीं कि ये लेडी कोई लंदन से जाके आई हुई है. सो जैसा इस वैसा भेस आपको अपने हर चीज में, और बोली चाली बहुत इंपॉर्टेंट है टू कनेक्ट. अगर आप रूरल इंडिया से जुड़ना चाहते हैं तो यू रियली नीड टू बी अ पार्ट ऑफ देम. नाउ इन माय केस व्हाट हैपेंड, बिकॉज़ आई हैव माय एनजीओ एंड आई हैव ऑलवेज बीन सपोर्टिंग फार्मर्स. सो पानी के इनके जो इश्यूज है तो उसके लिए उनको हमेशा, जैसे पुरंदर जिला पूरा हमने काम किया है नाबार्ड के साथ, जुन्नर तालुका, तो इन सब तालुका में पानी इस विषय पे बहुत ही ज्यादा यू नो इनके साथ हैंडलिंग किया है. इनको बार बार समझता नहीं है कि कौन से क्रॉप को कितना पानी लगता है, तो ये सारा ट्रेनिंग देने का काम. इनके गांव में बिजली नहीं है तो वो पाइप से एनर्जी का जो कंजम्पशन हो रहा है उसमें से बचा के गांव में देना. तो ऐसे बहुत सारे उपक्रम नाबार्ड के साथ भी किए हैं, नाबार्ड ने हमको इनोवेशन अवार्ड दिया उसके लिए. तो बिकॉज ऑफ दिस सेल्फलेस नॉन कमर्शियल इंटरेस्ट जो पहले फार्मर्स के साथ रहा, तो उनका एक ट्रस्ट बिल्ड कर सके. सो एसोसिएटेड विद द बेसिकली यू कैन सी द क्लस्टर्स ऑल ओवर इंडिया, एंड
दे आर एक्सट्रीमली क्लोज. इनफैक्ट उनके घर में भी कोई इशू रहे कुछ भी तो उनके लिए ताई हूँ, अक्का हूँ, यू नो एवरीबडी ट्रीट्स मी एज अ एल्डर सिस्टर. एंड यू वोंट बिलीव समीर, बींग अ जैन ऑल्सो आय लव इटिंग ॲट द ऑल माय दिस खेडूत, म्हणजे सगळ्यांच्या घरी भाकरी असो, म्हणजे माझ्या महाराष्ट्रात मी कुठेही जाओ, राजस्थानमध्ये जाओ, गुजरातमध्ये जाओ, केरळा, इनफॅक्ट दे लव यू अँड आय गेट रेड कार्पेट वेलकम बिकॉज दे फील आय एम पार्ट ऑफ. दॅट इज द डिफरन्स हिअर कम्स विथ द रुरल अर्बन साईट्स, दॅट तुम्ही जेव्हा त्यांना दाखवता की मी काहीतरी वेगळं आहे म्हणजे तुमच्यापेक्षा, यु नो समवेअर दॅट बॉडी लँग्वेज कम्स, सो देअर दॅट यु नो डिफरन्स कम्स. So I think the connecting, relating, that's very important to them. So now from rural, you are also a part of the Jito Ladies Wing, you know, which is a very powerful woman group, and as a body and as a community, what is your role there? What are the activities and initiatives? What do you do with Jito Ladies? I tell you, like I love myself, but I love Jito too. I love Maharashtra. I love India. Same like Jito is, it's in my blood, you know. So international, it is an international trade organization, and it is like, you know, B2B, we in business. So here, women entrepreneurs, we create women entrepreneurs. Our foundation is based on Seva, Shiksha, Sanskar, Swavalamban, and Suraksha. So we work on these five principles. And to tell you frankly, all over India, the women who are here together, we have bonded with each other so well, we have connected with each other so well, have a shoulders to lean on, kisko kuch problem hai, rona hai, mere ghar mein kuch hai, so it has created a wonderful family, you know. So basically it's a trade organization, and we help each other to grow, we incubate, we, you know, give a capital, or you know, growing them, networking. So it is all about business. Purely Jito means, we mean business, and we help communities, entire community, you know, entire Indian community. So let's come, because today's topic also is for entrepreneurs, comes from the Wellington Institute for the Family Businesses. And we see a lot of women entrepreneurs now trying to establish themselves in the economy. They are facing challenges. Probably you can give some examples of what kind of challenges women entrepreneurs are today facing, as well as what are the solutions to really create that place in the business ecosystem in India. To tell you very frankly, in the family businesses, and particularly if you see majority, like what I see, families like Gujaratis or Rajasthani, or you know, they are very traditional families. Now in that case, what happens? Rarely, exceptions are maybe there, but majority women get underestimated, you know, like she been always looked down. Bhai ye banane wali hai, kitchen pe ghar sambhalti hai, bache sambhalte hai, wo kitni bhi hoshiyar hai, wo chartered accountant hai, usko bahut acha brain hai, but when it comes to on that table, it's like karta purush, whoever is of that house, you know, it's like joint families, the bigger business. So generally, I am sorry to say this, but women do get underestimated, you know. That's the very majority what I have seen. But then now, you know, because technology is the enabler. Bahut si cheeze aaj work from home mein COVID ke wajah se bhi hui hai, but lot of businesses, because of, you know, the Amazon and the Google, are entrepreneurship programs which are, you know, women entrepreneurs or solo entrepreneurs. So what is your, what are these 4, 5, 6 areas which women entrepreneurs should look at as opportunities, you know, in the changing world? Everybody cannot be a part of family business. Lot of women aaj jo jobs karti thi, unhone bhi jobs chhode hai, aur har ek ko ek tamanna hoti hai ki main kuch to karu, either main mere husband ke family business mein contribute karu ya khud ka kuch chalu karu. To unke liye kya suggestion hai, kis type ke businesses aapko dikh rahe hai aane wale dinon mein, with your all your exposure, you know, where you know participate kar sakte hai and earning livelihood kar sakte hai? You know Sameer, I would like to definitely share this and my opinion, ki agar family बिजनेस में अगर आपको रिस्पेक्ट नहीं है एंड यू आर बीइंग जस्ट टेकन, एंड आपकी आप इतना काम कर रहे हैं उधर और आपको कोई बिल्कुल रिस्पेक्ट नहीं है, एंड समवेयर आपका मन झंझोर रहा है कि यार मुझे कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है मेरे ओपिनियन को, एंड यू आर बीन सिंपली यूज्ड एज अ यू नो ह्यूमन रिसोर्स, एंड इफ यू नो ह्यूमन रिसोर्स ट्रेंड, आई मीन यू नो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू गेट द गुड ह्यूमन रिसोर्सेज, एंड घर की जो वाइफ है, पत्नी है, बहन है, वॉट एवर डॉटर है, डॉटर इन लॉ है, और उसे यू नो वो रिस्पेक्ट नहीं मिल रही है, तो इट इज बेटर दैट शी शुड स्टार्ट समथिंग ऑन हर ओन,
और सी पहले तो वो कोशिश करे कि अपने फैमिली में अगर वो ओपिनियंस चेंज करा सकती है और मे बी अ चेंज मेकर शी कैन बी, बट समटाइम्स बहुत डिफिकल्ट भी होता है ये, यू नो, बिकॉज यू नो लाइक जो सीनियर्स होते हैं बड़े रिजिड थॉट्स के होते हैं, जो अपने ओपिनियंस को चेंज नहीं करते हैं, जहां जहां चार चार जनरेशन है, फाइव जनरेशन. नाउ इन दैट केस दोज वुमेन दे शुड डेफिनेटली स्टार्ट समथिंग, भले कम पैसे मिले कुछ भी मिले, यू नो, उनका खुद का, but they start something independently, you know, without interferences, that will give them much better satisfaction. Now if you see for all women, ye log padhi likhi hai, ye log graduate, aisa to bilkul bhi koi padhe likhe nahi hai, padhe likhe right from, you know, online itni cheeze chal rahi hai, and women are very smart. Hamara bhi jo digital women warriors hai us pe hum dekhte hai ki online acche khase business kar rahi hai, you know, aram se they can generate a good revenue of a month. There are plenty abundance, you know, because women items itne sare, ab koi bahar nahi jana chahta covid times mein, agar unko sab cheeze ghar mein mil jati hai, home delivery mil jati hai, and as a woman you see there are thousands, the millions of items to sell. Aur main to ye kahungi ki ye covid times is a boon in disguise. You should utilize this time for starting new venture, new business. अब तक आपने कुछ नहीं किया है, अब दिनों कुछ कर सकते हैं. अब रूरल इंडिया में देखिए, अभी हमने जहां गांवों में एडॉप्टेशन किया हुआ है, हमारी महिला इतने अच्छे फेस मास्क बना रही है, सैनिटाइजर बना रही है. मैं तो इनफैक्ट, मेरा फार्मेसी बैकग्राउंड रहा है, तो यू नो आई ट्राइड ऑन दिस नीम का एक सैनिटाइजर बना दिया. आई टेल यू देर आर सो मेनी थिंग्स. आप इतने क्रिएटिव है, ऑन कुकिंग का इतना कुछ चल रहा है, न्यूट्रिशन, हेल्थ, फार्मा, आप देखिए अभी काढ़ा, हर कोई काढ़ा बना रहा है, इतनी कुछ चीजें चल रही है. सो एबंडेंस अपॉर्चुनिटीज आर देयर. आपको खाली ये देखना है कि भाई मेरा फोकस है किस में करूं, मेरे बच्चे हैं, मुझे फैमिली भी संभालना है, खाना भी करना है, तो मेरे पास कंस्ट्रक्टिवली इतना टाइम है, मैं इतने आवर्स है, मैं ऑनलाइन वेरी वेल, इनफैक्ट आपके लिए बहुत अच्छा है कि आपको बाहर नहीं जाना, आपको हर चीज, एंड एवरीबडी नोज, कोई आपको पूछेगा ही नहीं कि क्यों मीटिंग को नहीं आ रही. एंड वन मोर थिंग, बींग अ वुमन, यू नो, ये कंपल्शन भी तो नहीं है किसी के साथ जाके कॉफी पीना है, किसी के साथ जाके, यू नो, अननेसेसरी. ये आज के कॉर्पोरेट कल्चर में बहुत हो गया था, गोइंग आउट, डिनर, खुश करो, पिया, दिस इज ऑल नॉट रिक्वायर्ड. सो दिस इज द बेस्ट टाइम, ऑनलाइन एवरीथिंग यू कैन डू ऑनलाइन, फोन, व्हाट्सएप ग्रुप, सोशल मीडिया, इंस्टाग्राम, इतना कुछ चल रहा है. आपकी दुकान आपका ये फोन है, फोन. तो आपको कोई इन्वेस्टमेंट की जरूरत नहीं है, कैपिटल इन्वेस्टमेंट की जरूरत नहीं है, बस अपने फोन, इस दुकान, ये आपकी दुकान है, ये आपका ऑफिस है, एंड यू कैन रियली अर्न गुड मनी. बट मोर देन अ मनी, यू विल अर्न अ गुड सेल्फ रिस्पेक्ट एंड द डिग्निटी, जो आज तक आपको नहीं मिली है, वो आपको ये चीज दे. ठीक है, so rightly said, आपने कितना बढ़िया बताया कि you know, self respect, dignity, a place in the community and respect from your own family. And you are then really using your talent, आपकी talent आप use कर रहे हो. तो यही question को आगे लेते जाते हैं मैडम, what is your view? Because आपने really step by step जैसे आप grow करते गए, आप learn भी करते गए. And Velikar, because it's a learning institute, it's a business school. What is your view on learning? How does somebody keep learning again and again? मतलब कि आपकी क्या view है ये learning और growth के बारे में? पढ़ाई ही मैरिज के 2 साल बाद शुरू हुई है. एंड टू टेल यू, माय लास्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन जस्ट 2 years अगो एट हार्वर्ड एट द एज ऑफ 45. So and now also I'm getting lot of offers for my PhD, another master's program executive, but I'm not going because I'm very choosy now what I really want to do. So age is not a barrier, marriage is not a barrier, children are not a barrier. Rather, बहुत बार महिला ही excuses देती है, मेरे बच्चे हैं, मेरे बच्चे छोटे हैं, मेरे बच्चे बड़े हो गए, husband को कौन देखेंगे. कोई किसी के लिए रुकता नहीं है. Let me tell you, या आप वहम पाले हुए, अरे यार मैं चली गई तो कौन तो चाहिए. Give them also space and freedom. You know, जब तक आप नहीं जाएगी आपकी कीमत घर में भी नहीं होगी. So थोड़ा जाइए, जब तक जाएंगे नहीं घर में इज्जत भी नहीं मिलेगी. So कोई भी बैरियर्स नहीं है, आपका एज बिल्कुल ही बैरियर नहीं है. एंड ट्रस्ट मी, आई एम एवरी डे लुकिंग फॉर सम न्यू अपॉर्चुनिटीज, लर्निंग. आई एम अ स्टूडेंट, आई एम मेकिंग माई सेल्फ, एंड आई लव स्टूडेंट.
a student, I never enjoy being ki are wow, main bester ban gayi, ye ban gayi. No, in fact, rather, wo nahi hai kuch. Har din aapko ek naya din hai aapke liye. Har din aapko kuch naya sikhata hai. So आपको अपना जो माइंड है इसको अनलर्न करना है कि मेरे को सब आता है भैया मुझे तो सब मालूम है ये एटीट्यूड नहीं होना चाहिए यू शुड हैव द एटीट्यूड लर्निंग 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 एवरी डे आई लर्न लॉट ऑफ फ्रॉम स्टूडेंट्स लर्न फ्रॉम इवन माय स्टाफ माय एम्प्लॉयज माय कुक आई मेनी टाइम्स आई एक्सप्रेस माय ग्रेटिट्यूड टू देम दैट बिकॉज ऑफ देम आई एम एबल टू लर्न एंड उनके पास देख के कि उनके पास कुछ नहीं होता बहुत लिमिटेड में आपके मेट्स को देखिए गजरा लगा के आएगी मूवी भी जाएगी हस्बैंड के साथ मारता है पीटता है पर देखिए उसके चेहरे पे एक नाक चिमनी आएगी एक दिवाली आएगी कितनी खुशी से वो एंजॉय करती है वो आपके घर में इतना कमाता है 5,000, 10,000, 15,000 पर देखिए कितनी खुशियां या हमारे पास हम करोड़पति भी होंगे तो भी हमारे पास वो खुशियां नहीं है क्योंकि हमने अपने माइंड को ब्लॉक करके रखा है तो इसको ओपन करिए बी अ लर्नर बी अ स्टूडेंट एंड देयर कैन नॉट बी एनी बैरियर फॉर लर्निंग एंड फॉर एजुकेशन So rightly said, and a learning organization is a earning organization, you know. And similarly, the investment in learning gives the maximum return. In fact, यही forum के through मैं हमारे audiences को भी बोलना चाहूँगा कि learning का मतलब ये नहीं है कि आपको school या college या business school में ही जाना है. आज की तारीख में YouTube, WhatsApp is also a very big learning medium. बहुत सारे online programs हैं, बहुत सारे programs free available हैं. जो आपको लर्न और ग्रो करने को हेल्प करते हैं प्लस ये तो एक फॉर्मल एजुकेशन हो गया लेकिन आई एम श्योर जीतो जैसे ऑर्गेनाइजेशन और बहुत सारे इंक्यूबेशन सेंटर इनोवेशन सेंटर्स हैं एंटरप्रेन्योर्स को आज हेल्प कर रहे हैं यू नो सेल्फ हेल्प ग्रुप से जो हेल्प कर रहे हैं आपको बिजनेस आइडिया ढूंढने से लेके रिफाइन करने से लेके गो टू मार्केट तक सो शर्मिला जी ऑन दैट सेम कॉन्टेक्स्ट वुड यू लाइक टू से हाउ यू हैव बीन सपोर्टिंग एंटरप्रेन्योर्स इन दिस जर्नी Maybe some example of किस type के entrepreneurs को आप support करोगे बहुत सारे questions भी जो आ रहे हैं वो भी पूछ रहे कि जीतो कैसे support करता है या क्या process है अगर मुझे business करना है एक और अगर मेरा already existing business है तो उसको scale up और grow कैसे करें example आपके पास अगर ऐसे कोई लोग हैं students हैं और maybe some alumni और maybe ladies हैं जिनके पास idea जीतो welcomes them we have an incubation center at Goregaon itself Andheri So we welcome them, we give them hand-holding, mentoring, ideas, full-fledged market, everything is open. So just come, approach us, Jito Incubation Center is there where your idea gets materialized. Even if you are, like, you know, want to go in that journey, our team is there, they will help you, they will, you know, give you the all kind of guidance. Now those who have everything, you know, like jo cook kiya hua hai, pakka hai, bas abhi usko khana hai, आपको एक हैंड होल्डिंग चाहिए मेंटरिंग चाहिए वी ऑल आर वेरी मच देयर जीतो इज डेफिनेटली देयर एंड यू कैन कॉन्टेक्ट अस एंड वी कैन गिव यू द राइट काइंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज वी कैन गाइड यू ऑन द राइट काइंड ऑफ मेंटर्स बिकॉज आपका फिर क्या है आपकी आइडिया क्या है आपका बिजनेस क्या है उस हिसाब से पर्टिकुलरली उसके रिलेटेड बिकॉज जीतो इज ऑल फुल फ्लेज्ड विद द ऑल जायंट्स सारे ही बिजनेस टाइकून्स है यहाँ पे मतलब मेंटर ही मेंटर है ये मेंटर का एक बनियान ट्री है जीतो तो इस बनियान ट्री में मतलब इस पीपल के पेड़ बरगद के पेड़ के नीचे आप आके बैठिए इसकी छाया में आप जरूर पनपेंगे और बहुत तेज से पनपेंगे ये तो सिर्फ जैन कम्युनिटी के लिए कि कोई भी एंटरप्रेनर को आप सपोर्ट करते हो कैसे बताइए या फॉर जीतो इंक्यूबेशन जैन का ऐसा कुछ भी नहीं है दिस इज ओपन टू ऑल ओके यू आर विलिंग टू सपोर्ट इफ समबडी हैज आईडिया एंड विलिंगनेस टू डू समथिंग न्यू Yes. So truly, I know Manoj Mehta and all the kind of work they are doing and driving, of course. Madam, abhi coming to the, you know, the tricks of the trade, because you have demonstrated ki kya ho sakta hai agar ichha aur tamanna ho aur willingness to do it. So aise kya char aur paanch skills aapko lagti hai jo aapko aapke growth story mein kaam mein aayi aur kya skills wo learn karni chahiye? You know, Manoj ka ek traits hoti hai. क्या आपको लगता है वुमन एंटरप्रेन्योर बिजनेस ओनर्स इन जनरल नॉट ये प्रोग्राम वुमन एंटरप्रेन्योर्स के लिए नहीं है ये सभी के लिए है जो कुछ करना चाहते हैं बिजनेस में सबसे पहले मुझे लग रहा है कि जिंदगी में पोलाइट एटीट्यूड बहुत बार क्या होता है कि डायरेक्टली इनडायरेक्टली हमारी बॉडी लैंग्वेज जो है वो बहुत बार थोड़ा सा यू नो रफनेस और एटीट्यूड एरोगेंस हमारी उस भाषा शैली में आता है
कहीं तो हमारे बातचीत करने में तो बहुत बार ये जो बिजनेस वर्ल्ड है, हर कोई आपको ऑब्जर्व कर रहा है. आप ये मत समझिए कि आपके पास बिजनेस या आप बहुत बड़े कोई एयर कंडीशन ऑफिस में बैठे हैं, सेंटर में बैठे हैं, तो आगे वाला एकदम कम है. ऐसा बिल्कुल नहीं है. आप टाटा को भी देख लीजिए या आप वॉरेन बफे को भी देख लीजिए. They are the most humble people. And I met Mr. Modi, or I met all the prime ministers, Canada Prime Minister, Mr. John Kreshaw, Ireland, Mr. Bertie Ahern, Lee Kuan Yew, Singapore Prime Minister. I tell you, they are the most polite personalities of the world, prime ministers. हम कौन सी लड़की मोली है? तो हमें सबसे पहले अपने में नम्रता, नम्रता एक ऐसा गहना है. आपके ये चेन एंड वॉट यू वेयर एंड सॉलिटर्स एंड आपका जो ब्यूटी डजंट मैटर. व्हाट मैटर्स इज आपका ये जो टंग, आपके जुबान पे जो सरस्वती माता है वो. एंड कम्युनिकेशन डेफिनेटली क्योंकि कम्युनिकेशन स्किल्स जितना आपका बढ़िया है. देखिए, कोई भी बॉर्न बहुत एक्सपर्ट पैदा नहीं होता है कि कोई ओरेटर पैदा होता है, बट आपको उसके ऊपर काम करना है, आपकी बातचीत पे काम करना है. कि कई बार बातचीत से कोई कभी कभी जो होता है हमारा वो टोन भी बहुत पीच, हमारे टोन के पीच ऐसे होते हैं. बहुत बार मैंने देखा है कि लोगों रियलाइज ही नहीं होता कि उनके टोन की वजह से सामने वाला हर्ट हो जाता है. तो ये डे टू डे लाइफ की चीज है जिसके ऊपर हमें डेफिनेट काम करना है. और सबसे मेन मी पढ़ा, मराठी तपन मन तो मी पढ़ा. मी मी कितनी ग्रेट है. मी अमका केला, मी तमका केला, मैं ये किया, मैंने फलाना किया, मैं हार्वर्ड जाके आया, अरे भाई मैं तो ये हूँ, मेरा वो है, आई एम अ फाइनेंस बैंकर, आई एम सो एंड सो, आई एम चार्टर्ड अकाउंटेंट, मुझे 99% मिले, मैंने गोल्ड मेडलिस्ट. आपके गोल्ड मेडल्स को कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, ट्रस्ट मी, आपके इस चीज को कोई इंपॉर्टेंस नहीं है. In fact, today, being an employer, when I recruit, I say, भाई तेरे पेट में आग है, भूख है, 12वीं भी चलेगा मुझे, मुझे PhD नहीं चाहिए, मुझे MBA भी नहीं चाहिए, honestly. I want is communication skills or fire in belly. ये दो चीजें अगर है तो I will recruit you immediately and salary is not a bar. So this is the my perception. So because when we see in the market, the MBAs and the PhDs, especially I would like to guide the students, कि ये दिमाग में से निकाले जो है, क्योंकि उनका कैसा, ये मेरा काम नहीं है, मेरा पैकेज कितना होगा, ये जो पैकेज ड्रिवन दृष्टिकोण है इसे आपको बदलना पड़ेगा. पहले आप एंट्री तो बॉस, आपको फ्री कोई ले तो मैं तो कहूंगी कि पहले आप एंट्री करो. आपके अंदर वो जज्बा होना चाहिए कि पहले मैं सीखू. आपको पहले ही 25 लाख का पैकेज नहीं देने वाला है. सो नाउ डेज ऑल दीज ग्रेजुएट्स हु पास आउट, दे ऑल आर लाइक बायस माइंड कि मेरे को इतने का पैकेज चाहिए. So this package-driven mentality, honestly, doesn't work in long term. आप ये देखिए employer कौन है, industry कौन है, company कौन है, उसके साथ कम से कम उसकी छत्रछाया में मैं कितना आगे बढ़ूंगा, वो आपको एक नया persona देगा. So money is not everything in life. है, money is very important, but at the same, money is not everything. Yeah. So rightly said, कि package सब बराबर है, but first you have to deserve and then desire. Absolutely. You cannot be demanding in the beginning. Absolutely. Also, since हम ये question पे हैं ना, so there are a lot of youngsters who are listening to us. बहुत लोगों के मन में रहता है, कि मैं job करूँ graduation के बाद, या मैं business join करूँ, या तो family business या मैं खुद का कुछ start करूँ. हमारी view हमेशा, because we teach entrepreneurship and family businesses for so long at the college in Wellington, हमारी view ये रही है कि शुरू में job में आपको X figure salary मिल सकती है. लेकिन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम एक्स की एक्स प्लस ही होगी, एक्स प्लस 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 नहीं हो सकती. Whereas बिजनेस में फर्स्ट ईयर में शायद आप कुछ भी नहीं कमाओ, लॉस में भी जाओ, लेकिन जैसे जैसे आप मेहनत करो और स्केल करो वो 100x 1000x बढ़ सकता है. सो ऑलवेज ए कंपैरिजन विद जॉब और बिजनेस. वी आर एडवोकेटिंग की बी एन एंटरप्रेन्योर, बिकॉज पूरी टैलेंट स्किल आप खुद बना सकते हो और कोई लिमिट नहीं है ग्रोथ को. आप 5 लाख की सैलरी में आप शुरू करते हो एज अ फ्रेशर, आप 20 साल के बाद है ना 50 लाख पे ही जा सकते हो, लेकिन बिजनेस में आप सेकेंड ईयर में इटसेल्फ आप 500 करोड़ पे जा सकते हो. सो व्हाट इज योर व्यू वर्सेस जॉब वर्सेस बिजनेस? आपने जो स्किल्स बताई ना वो दोनों जगह एप्लीकेबल है, जो पर्सनल स्किल्स. सो व्हाट इज योर व्यू जॉब वर्सेस बिजनेस? इम्पोर्टेंट टाइम क्यों है मैडम, मैं थोड़ा ऐड करता हूँ, ये टाइम बहुत क्रिटिकल क्यों है, क्योंकि बिकॉज ऑफ कोरोना लॉट ऑफ पीपल आर गोइंग टू लूज जॉब्स, पीपल हैव लॉस्ट जॉब्स. अभी दो चीजें कर सकते हैं, आप नए जॉब ढूंढो, सल्किंग करो, प्राइड को दबाओ, कम पैकेज में करो, या ये टाइम डिसाइड कर लो और शुरू हो जाओ. बिल्कुल,
नाउ समीर, ऑनेस्टली स्पीकिंग, यू नो, ठीक है, मतलब कोविड टाइम्स है, आपके पास जॉब है और वो जा रहा है एंटरप्रेन्योरशिप, आपको तो पता है, हम तो वो कम्युनिटी है कि हमारे ब्लड में ही वो है, हम वो बॉर्न एंटरप्रेन्योर्स हुए हैं. बट ओवरऑल यू नो, बहुत बार आई विल नेवर सजेस्ट कि आप डायरेक्टली फैमिली बिजनेस में जाओ, आप डायरेक्टली, यू नो, बिकॉज क्या होता है कि आप एक, यू नो, सिल्वर स्पून रेड चाइल्ड हो, तो आपको है ना ग्राउंड लेवल पे काम करने की आदत नहीं है. आपको हर छोटे से लेके वो जो हायर है, आप डायरेक्ट ही डायरेक्टर बन जाते हो, आप डायरेक्ट मैनेजर बन जाते हो, आप डायरेक्ट कैबिन में बैठ जाते हो. आपको तो शुरुआत के एकदम ग्राउंड जो इंजीनियर है, ग्राउंड एम्प्लॉई है, ऑफिस है, वहां से जब आप शुरू करेंगे आपकी कंपनी फैक्ट्री में, तो आप रियलिटी में आपको मालूम पड़ेगा कि आपका जो बिजनेस हायरार्की है या आपका कंपनी फैक्ट्री वो क्या है एक्चुअली. आप डायरेक्टली जाके एक मैनेजर बन जाएंगे एंड देन बिकॉज यू आर कॉर्नेल एमबीए, लेट्स से मैसाचुसेट्स एमबीए, देन यू हैव दैट एटीट्यूड आल्सो, यू नो. क्योंकि बहुत बार मैंने देखा इंडिया में कि दे डोंट वर्क ऑन द लोअर लेवल एट ऑल. मैं ये नहीं कहूं कि आप लोअर लेवल पे जाइए, योर एक्सपोजर शुड बी ओपन टू ऑल. क्योंकि आप जब तक आपके कंपनी के सबसे नीचे फोर्थ क्लास एम्प्लॉय को जब तक आप नहीं, रिलेशन आपको पता है, या फॉर एग्जाम्पल आपकी अच्छी खासी कंपनी, आप कोई सीएसआर इनिशिएटिव करते हो, वर्किंग मदर पॉलिसी करते हो बिकॉज वुमेन, और नो यू आर हैव सम डिफरेंट काइंड ऑफ अप्रोचेस, आप कंपनी में आते हो तो आपके फैमिली बिजनेस को भी, यू नो, समथिंग एडिशनल वैल्यू ड्रिवन, यू वैल्यू एडिशन यू आर डूइंग. बट एट द सेम टाइम थोड़ा सा जॉब, अगर फॉर एग्जाम्पल आर पासिंग एन एमबीए, आपको ईएनवाई में मिल गया, केपीएमजी में मिल गया, बिग फोर में मिल गया, और सम गुड कंपनी, बिकॉज दैट विल गिव यू एन अनदर एक्सपोजर, बिकॉज दैट एक्सपोजर इज इम्पोर्टेंट बिफोर गेटिंग इनटू द फैमिली बिजनेस. और अगर आप इमीडिएट एंटरप्रेन्योर नहीं भी बनना चाहते हैं, तो ये जो एक या दो साल का मिनिमम, इसको आप ट्रेनिंग समझिए, इंटर्नशिप समझिए, आप इसको पैकेज ड्रिवन सैलरी मत समझिए. You should never think कि मेरा सैलरी है, अब मैं ये लग्जरी जीऊंगा, ये करूंगा. No, that is just your, you know, starting point of your life. So rationally, reasonably, one needs to balance. थोड़ा जॉब एक्सपीरियंस विल हेल्प यू फॉर द एक्सपोजर, बिकॉज फैमिली बिजनेस में आईआर की चार जनरेशन से वही चल रहा है, यू नो. तो उसमें चेंजेस कब लाएंगे आप, जब आप ईवाई का या केपीएमजी का या, यू नो, कोई फॉर्चून 500 कंपनी का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो नॉट. एंड अगर नहीं है एक्सपीरियंस, मान लो जॉब ऑफर नहीं है आपके पास, देन यू शुड डेफिनेटली हैव कि भाई हाउ कैन आई बी एन एंटरप्रेन्योर, बिकॉज आपके पास सारे रस्ते खुले होने चाहिए, कोई भी बॉक्स होना ही नहीं चाहिए. ये नहीं तो ये, ये नहीं तो ये, कोई किसी के माई का बाप आपको रोक नहीं सकता है. यू शुड हैव दैट एटीट्यूड कि मैं पत्थर में से भी दूध निकाल सकता हूँ, मुझे अगर कोई जॉब नहीं देता है, मैं जॉब क्रिएट करूंगा. दैट एटीट्यूड शुड बी देयर, यू नो. I born, मैंने ये education दी है, मुझे मेरे माँ बाप ने ये जो education दिया है, how I can repay, let me create thousands of employment, how I will livelihoods, so let me be the successful entrepreneur. So this is all rationally, reasonably, a complete combination, you know. Absolutely agreed, you know, either job or entrepreneur skills are the same. In fact, यहाँ पे मैं ऐड करना चाहूंगा, जो प्रोग्राम आप मैडम वेलिंकर में चलाते हैं, वो मॉड्यूल ही ऐसा किया है कि 7 दिन आप कैंपस में आते हो, ऑल इंडिया से लोग आते हैं, बॉयज एंड गर्ल्स जिनके फैमिली बिजनेसेस है. वी हैव पीपल मैडम 22 साल की उम्र से लेके 50 साल तक के बड़े बिजनेस ओनर, 5 करोड़ के बिजनेस से लेके 5,000 करोड़ के बिजनेस ओनर, बहुत से जीतो के मेंबर्स हमारे स्टूडेंट रह चुके हैं इन प्रोग्राम्स में. 7 डेज सीखना है और 21 डेज उसको अपने बिजनेस में अप्लाई करना है एट द लोएस्ट लेवल. तो या तो आप एक्सपीरियंस जॉब में बाहर लीजिए, या आपको अप्लाई करना है, उसके रिजल्ट्स बताने हैं, नेक्स्ट मंथ में नई चीज सीखनी है और नई अप्लाई करनी है. सो इससे अच्छा एंटरप्राइज बन रहे हम लोग बहुत साल देख रहे हैं, बट बिकॉज मैडम हम लोग अभी फैमिली बिजनेस के टॉपिक पे है और बहुत सारे लोग फैमिली बिजनेस ओनर्स है, स्टूडेंट भी है और पेरेंट्स भी है जो हमको सुन रहे हैं अभी, यू नो, व्हाट इज योर टेक. बहुत बड़ा डायलमा चल रहा है स्पेशली बिजनेस कम्युनिटीज एंड मारवाड़ी जैन कम्युनिटीज ऑल्सो इंक्लूडिंग अदर की है ना, जो यंगर जनरेशन है वो बिजनेस में आना नहीं चाहती, तो आपका उनको क्या मैसेज है और आपका मैसेज ये सीनियर लोगों को भी क्या है कि भाई कैसे अपने नेक्स्ट जनरेशन को बिजनेस में लाए, के दोनों की तकलीफ है, बच्चों को फैमिली बिजनेस में नहीं जाना है, बड़ों को छोटों को अगर लाते भी है तो उनको सुनते नहीं है, यू नो, इट्स अ वेरी क्लासिक केस नाउ. आई टेल यू समथिंग वेरी, यू नो, पर्टिकुलरली अगर पेरेंट्स है यहाँ पे,
देखिए, अगर आप अपने बच्चों को स्पेस फ्रीडम नहीं देंगे, रीजन व्हाई दे डोंट वांट टू कम इन अ फैमिली बिजनेस, बिकॉज आप सिर्फ अपनी चलाएंगे, क्योंकि आपको लगता है, क्योंकि आप हमेशा अपने बच्चों को कहानियां सुनाते, मैंने तो इतना हार्डवर्क किया, मैं राजस्थान से ऐसा आया था, मैं गुजरात से ऐसा आया था, मैंने ये किया, मैं तो वो भी किया, तुम क्या करते हो, तुम तो बस सोने के लिए बैठे हो, तुम BMW, तुमको तो रेडीमेड मिल गई है, ये जो भाषण देने हैं ये इसको बंद करो। आपको मैं बताती हूँ, आपके बच्चे कोई कम नहीं है, दे आर वेरी गुड, दे आर वेरी इंटेलिजेंट, उनके पास बहुत कैपेबिलिटी है। हमेशा पेरेंट्स ये गलती करते हैं जब वो भाषण देते हैं, देखो मैं तो एक था फलाना था अमका था फंका था, पर उसको आपके बच्चे को अपने टाइम्स के बहुत चैलेंजेस से गुजरना पड़ा है और वो पढ़ रहा है। ये जो आज की दुनिया देख रहे हैं ये नहीं थी आपके टाइम में, आपके टाइम में जो आपने किया वो उस टाइम के हिसाब से था। आपके बच्चों को अगर आपको फैमिली बिजनेस में लाना है तो सबसे पहले अपने आप आपका एटीट्यूड आपका रवैया बदलना पड़ेगा। स्पेस फ्रीडम मींस ट्रस्ट देम, उनके ट्रस्ट करिए। आप जब तक ट्रस्ट नहीं करेंगे आई टेल यू वो आपसे और दूर जाएंगे। और आपको मैं एक एग्जांपल बताऊंगी, राजगीर एंड सन्स एक मूवी आई मराठी, राजवाड़े एंड सन्स, बहुत अच्छा मूवी है। Especially those audio are hearing me today, उसमें ज्वेलरी का एक फैमिली बिजनेस दिखाया है और कोई बच्चे वो ज्वेलरी बिजनेस, जबकि फॉर एग्जाम्पल अष्टेकर गाड़गी लिए बड़े नाम है, रंका ज्वेलर्स या बॉम्बे के मेहता वगैरह कोई, तो बच्चे कोई फैमिली बिजनेस में नहीं आना चाहते और ये मूवी इतना ब्यूटीफुल किया है कि बच्चे भाग जाना चाहते हैं और वो छुप छुप दूसरे प्रोफेशन कर, क्योंकि दादाजी का एक ही स्टाइल है, ये हे मी असम तो तसच, मैं ये जो बोल रहा हूँ ये पूर्व दिशा, ऐसा नहीं होगा अभी, क्योंकि बच्चों को दे आर वेरी इंटेलिजेंट, दे आर वेरी स्मार्ट, एंड मैं कहूंगी कि आप अगर उनमें ट्रस्ट रखेंगे आपका फैमिली बिजनेस देखिए कैसे 10x से 100x होगा। तो ये जो जनरेशन गैप है, आप जो ये कहते हैं कि ये आज की औलाद है इनको क्या समझेगा, नहीं भाई, आप ये इसको डायलॉग को बदलिए, वो बहुत चैलेंजेस में है, आप अगर उनके जगह रहते तो शायद कुछ भी नहीं कर पाते थे। सो अपने बच्चों के चैलेंजेस को भी रिस्पेक्ट कीजिए, और ये उनका नसीब है, वो आज जन्मे हैं, आप तभी जन्मे थे, तो आप ये कॉम्पिटिशन उनके साथ मत कीजिए, रादर आप उनको हैंड होल्डिंग दीजिए कि बेटा ये सब तेरा ही है, यू नो, ये कॉन्फिडेंस दीजिए। आप बार बार कहेंगे मैंने किया है मैंने किया है, दिस डजंट वर्क। और अनफॉर्चुनेटली फैमिली बिजनेसेस में बच्चे दूर इसीलिए जा रहे हैं बिकॉज स्पेस एंड फ्रीडम नहीं है, अंडरस्टैंडिंग नहीं है, रिजिड नेचर ना बदलने का ये जो एक बनाया हुआ है मिजाज कि पहले के जनरेशन के लोग हैं वो बदलना ही नहीं चाहते। और मैंने कितने घर कितने फैमिली बिजनेसेस देखे हैं जो टूट गए हैं, जो अच्छे खासे बिजनेस है, क्योंकि बच्चे अच्छा है। सो अशी पारे उड़ू नहीं जाती, बच्चे है वो बच्चे है, आप उनके ऊपर ट्रस्ट रखिए, हैव फेथ इन देम, वो आपके ब्लड है आपका खून है, तो आपको उनको अपने में समाना होगा। उनको जब तक ये नहीं लगेगा कि मेरे माँ बाप जो है दे आर माई बेस्ट फ्रेंड्स, अगर उसका कहीं कोई दिल भी तोड़ दे, कहीं मतलब कोई लड़की उसका दिल तोड़ दे, तो आप वो फादर होने चाहिए, आप वो मदर होने चाहिए, बोलना चाहिए बेटा रोई नहीं और बहुत सारी मिलेगी, वो आपके पास आके रोना चाहिए ब्रेक ऑफ हो गया तो, ना कि अपने फ्रेंड के पास। जिस दिन उसे अपने फादर में अपना फ्रेंड मिलेगा, अपनी मदर में उसको फ्रेंड मिलेगा कि मेरे साथ किसी मुझे धोखा दिया, जब वो आपके पास आके रोएगा तो आपकी जीत होगी। सो इसके आपके दिल को हृदय को थोड़ा खोलिए, ठीक है, इसको विस्तार कीजिए इसको, और देखिए दुनिया कितनी खूबसूरत हो जाती है। एब्सोल्युटली इम्पोर्टेंट है मैडम ये, क्योंकि आप भी खुद आपके बच्चों को सबसे बढ़िया आईबी स्कूल में भेज रहे हो, सबसे बढ़िया कॉलेज में भेज रहे हो, उसको लेटेस्ट चीजें एमबीए में पढ़ा रहे हो, और जब वो फैमिली बिजनेस में आता है तब आप उसका कोई भी सजेशन लेने को तैयार नहीं हो, यही बोल के कि हमने तो ऐसा कभी किया नहीं है। सो इनफैक्ट हम लोग के जो वेलिंगर का कोर्स है ना मैडम, आप पेरेंट्स को भी बुलाते हैं महीने में एक बार और काउंसिलिंग देते हैं कि साथ में कैसे काम करना है। Having said that, मैडम मैं इधर एक छोटी सी चीज भी ऐड करना चाहूंगा, which is a message to our students and young business owners who are in family business, कि अपने को भी ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है कि जो आज हमने जो आईबी स्कूल की पढ़ाई की, एमबीए किया, ये जो लग्जरी का बेनिफिट लिया, ये सब इसी बिजनेस से आया है, तो रिस्पेक्ट इज म्यूचुअल। अगर हमारे पेरेंट्स को ये बातें नहीं मालूम होती कि बिजनेस कैसे चलाना है, तो आज हम BMW में नहीं घूमते, ना हम ये फैक्ट्री में इस ऑफिस में इस कुर्सी पे बैठे होते।
सो इट इज म्यूचुअल, यू नो, जहाँ पेरेंट्स एक्सेप्ट करना जरूरी है वहां पे बच्चों को भी, नेक्स्ट जनरेशन को भी एक्सेप्ट करना बहुत जरूरी है और रिस्पेक्ट करना जरूरी है कि बिकॉज ऑफ द फादर्स अंकल जो ज्वाइंट फैमिली थी, जो एफर्ट डाला उसके लिए आज वो कुर्सी पे बैठ पा रहा है. इट्स अ वेरी वेरी म्यूचुअल थिंग. सो मैडम, कीपिंग दिस बैकड्रॉप इन माइंड, एक बहुत बड़ी टॉपिक अभी यूएस में हमने देखा है अबाउट दिस ब्लैक लाइव्स मैटर, एंड इंडिया में भी बिकॉज यू हैव बीन थ्रू द जर्नी, और हमारे इनफॉर्मल कन्वर्सेशन में भी आया था कि देयर इज डिस्क्रिमिनेशन फॉर वुमन इन बिजनेस एंड इन जॉब्स. ये एकदम अंडरलाइन है, कोई बात नहीं करता, बट आई थिंक यू आर सच अ बोल्ड पर्सन और जो इतने अफ्लुएंट है, आई थिंक यू शुड really open up this topic little and also give some suggestion to women, you know? And to everybody listening, bhai ye mutual hai. So women discrimination pe mujhe, I think you should share 2 minutes on that. Unfortunately, it is there. It is very much there. And specially, agar mahila intelligent hai, hushar hai, brain hai, samajhdar hai, to they are not been accept very easily. तो आप कितना भी कहिए कि इक्वालिटी, यू नो, दिस जेंडर जस्टिस वगैरह, आई एम वेरी सॉरी टू से इट इज गिवन. एंड इन फैक्ट आई बिकेम प्रिंसिपल ऑफ लॉ कॉलेज, डायरेक्टर ऑफ लॉ कॉलेज एट द एज ऑफ 29. इन फैक्ट आई वाज अ फाइटर, क्योंकि ब्रिटिश टाइम का सिलेबस पढ़ा रहे थे, तो आई एम नॉट द पर्सन हु विल जस्ट टेक थिंग्स एज इट इज. सो आई रोट टू द बार काउंसिल ऑफ इंडिया, यूनिवर्सिटी ऑफ पुणे, कि भाई ये सिलेबस क्या पढ़ा है, ब्रिटिश तो चले गए, है ना, 150-200 उन्होंने हम पे राज किया, और आज भी हम वही रट्टा मार रहे हैं. जो लॉ 5 साल में पढ़ाते हैं वो एक भी चीज वो कोर्ट में तो कहाँ आती, कोर्ट में तो सारी दूसरी चीजें है, यू नो, दैट प्रैक्टिकल वॉट एवर. सो आई फॉट फॉर ऑल दिस एंड देन आई रियलाइज दैट व्हाट आई एम टीचिंग टू माय स्टूडेंट्स वाज व्हाट आई एम गोइंग टू क्रिएट माय स्टूडेंट्स. एंड अनफॉर्चुनेटली दिस डिस्क्रिमिनेशन पार्ट मेड बी योर कास्ट, क्रीड, रिलीजन, एवरीवेयर आई फेस्ट. इन फैक्ट टू बी वेरी अपफ्रंट, माय सरनेम बीइंग ओसवाल जैन, इट इज ऑलवेज अन ऑब्स्टिकल फॉर मी. मैं एक एनजीओ चलाती हूँ, मुझे कभी कोई गवर्नमेंट का ग्रांट नहीं मिलेगा क्योंकि सरनेम बीच में आता है. अगर मैं, यू नो, इट्स लाइक, सो ये हम इस करते हैं, मेरिट पे हमें कुछ भी नहीं मिलता. तो ये तो एंटरप्रेन्योरशिप है हमारे अंदर की जो हमें जिंदा रखती है, यू नो. आज अगर बिजनेस में या लोग हमारे इस कैपेबिलिटी से नहीं होते तो क्या करते, सुशांत सिंह की तरह जाके आत्महत्या कर ले, मेंटल हेल्थ खराब कर ले. क्योंकि भाई मैं लेट्स से कास्ट क्रीड में नहीं आ रही हूँ, मैं किसी, यू नो, क्योंकि सारा रिजर्वेशंस पे अगर बेस है. अनफॉर्चुनेटली, इनफैक्ट वेरी गुड कि गुजरात ने अभी रिजर्वेशन नहीं हटा दिया. तो आई एम रियली फीलिंग कि हम से या स्टूडेंट्स स्पेशली मेरिट्स, जो स्टूडेंट मेरिट्स पे है या जो व्यक्ति मेरिट पे है, आप उसकी इस पे जॉब दीजिए, ना कि उसके जात का, कम्युनिटी या, यू नो, धर्म पे. एंड ऑनेस्टली समीर, बींग जैन और बींग, यू नो, ओसवाल सरनेम, मुझे मेरे एनजीओ के लिए या मेरे हर इसमें आई ऑलवेज गॉट रिजेक्शन और डिस्क्रिमिनेशन. बट एज आई सेड, आई एम अ वॉरियर, आई एम अ फाइटर, एंड यू नो गॉड इज बीन वेरी काइंड दैट, यू नो, लाइक हार नहीं मानी. नाइस, एब्सोल्यूट कॉम्प्लीमेंट्स टू यू मैडम. आई आल्सो नो दैट यू आर करंटली रियली एक्नॉलेज्ड एंड रिकॉग्नाइज्ड एज अ, यू नो, डिजिटल हेल्थ इन्फ्लुएंसर. And we are in a pandemic currently across the world. What exactly do you do as a digital health influencer? Kya karte? What is this new thing? Digital and health and medicine and tourism, kya hai? Okay, as I said ki mera background medicine rehta hai, pharmacy. So, mujhe research ki bahut hamesha se ye hai. So, Ayurveda very close to my heart. Aur jab भी मैं इंग्लैंड में थी, हार्वर्ड में थी, आई ऑलवेज यूज टू डिस्कस विद प्रोफेसर्स ऑन द, यू नो, हर्ब्स, द मेडिसिनल वैल्यूज ऑफ हर्ब्स एंड ऑल. सो नाउ पेंडेमिक तो अभी आया, बट बिफोर दैट ऑल्सो आई वॉज वेरी एक्टिवली प्रमोटिंग मेडिकल टूरिज्म. सो मेरा एक सपना था कि मैं इंडिया को, भारत को एक मेडिकल टूरिज्म हब बनाऊ. सो आई वर्क विद ऑल द हॉस्पिटल्स एज अ कंसल्टेंट, गाइडिंग देम, एंड इवन द, यू नो, एंटरप्रेनर्स हु वांट टू वर्क इन द फार्मा एंड मेडिकल इंडस्ट्रीज. सो मेडिकल टूरिज्म के दरमियान, यू नो, आई वर्क विद ऑल लॉट ऑफ कंट्रीज, अफगानिस्तान एंड इराक, एंड इन फैक्ट आई हैड लॉट्स ऑफ चैलेंजेस डीलिंग विद ऑल दिस इंटरनेशनल कम्युनिटी. सो इस सारे प्रोसेस में आई डिड लॉट ऑफ ब्लॉगिंग्स, आई डिड लॉट ऑफ काउंसिलिंग, टेलीमेडिसिन, लॉट ऑफ, इनफैक्ट मैं डॉक्टर नहीं हूँ, बट आई, यू नो, इट इज ऑल टेक्नोलॉजी ड्रिवन.
एंड मैं केरला में बहुत बार के मैंने बहुत अभ्यास किया है, बहुत रिसर्च किया है. यू नो यू विल बी सरप्राइज टू सी मुझे आप किसी भी ऑयल के या किसी भी कैरेक्टरिस्टिक्स और नो न्यूट्रिशनल वैल्यूज, आई एम वेरी गुड एट दैट बिकॉज बहुत स्टडी. आई मायसेल्फ इज अ वीगन. सो ये एक शाकाहार को मैं प्रमोट करती हूँ, वीगन को प्रमोट करती हूँ, एयरलाइन से फाइट करती हूँ कि अगर वो वेजिटेरियन फूड नहीं देते तो सात्विक आहार दुनिया में क्यों होना चाहिए, क्या है. तो दिस मेड मी यू नो अपेरेंटली अ हेल्थ इन्फ्लुएंसर. सो माय जर्नी टू अफ्रीका, सिंगापुर, अफगानिस्तान, यू नो, सो कम्युनिटीज, आई एम डीलिंग विद लॉट ऑफ अफगानी कम्युनिटी एंड यू नो तजिकिस्तान एंड यू नो ऑल दिस रशिया, दिस यूक्रेन. सो विथ दिस ऑल दिस इनफैक्ट उन्होंने जैसे हमारे इंडिया में बाप बना देते हैं, स्वामी बना देते हैं, उन्होंने मुझे इनफैक्ट आई गॉट दिस टाइटल डिजिटल हेल्थ इन्फ्लुएंसर एंड आई एम हैंड होल्डिंग टू लॉट ऑफ कम्युनिटीज, इंटरनेशनल कम्युनिटीज. आई हैव सीन योर जर्नी, मैं आपके बारे में रिसर्च कर रहा था बिफोर दिस प्रोग्राम और मैंने देखा और आपने भी बताया कि गोइंग हैविंग अ ग्लोबल आउटलुक which is also a function actually of networking in India, across communities, across businesses, or actually a global outlook, you know, इसका बहुत importance है. तो कुछ ऐसी tips आप दे सकते हैं हमारे entrepreneurs के लिए, how to formally and professionally network. तो हमको क्या लगता है, जो जन को WhatsApp group पर डाल दिया तो वो networking हो गया, नहीं, एक process होती है networking की. Some tips on that, how to maintain and develop relationships. To be very honest with you, I always feel imandari, you know. बहुत बार हमारे यहाँ इंडियंस का एक एटीट्यूड है, भागते रहते हैं, यू नो, इसको पकड़ो उसको पकड़ो. आपको अगर 100 लोग मिले हैं तो उसमें से आप 2 पकड़े, कीपिंग इन माइंड फोकस, नहीं तो मैं इसको भी देख रहा हूँ, उसको भी देख रहा हूँ, उसको भी देख रहा हूँ, यू नो. और आपको कोई नहीं, आपको क्या चाहिए एक्चुअली. वी मीट 1000 पीपल बट वी आर नॉट एबल टू नेटवर्क प्रॉपरली. नेटवर्क हजारों से करोगे पर उसका आपको यूटिलाइजेशन नहीं आ रहा है, आपका काम नहीं हो रहा है. द रीजन इज आपका फोकस नहीं है. और आपको ये ईमानदार रखनी होगी कि मैं जिस व्यक्ति के साथ कर रहा हूँ, आई शुड नॉट बी अ सेल्फिश कि मैं सिर्फ मेरे लिए. एंड यू हैव टू बी अ गुड लिसनर. आप जिस के साथ भी कर रहे हैं नेटवर्किंग, आपको उनके थोड़ा रैपो बिल्डिंग, ना कि सही बस ठीक है ऊपर ऊपर का. इट्स नेवर ऑलवेज अ बिजनेस, इट्स अ इमोशनल इंटेलिजेंस, यू नो. सेल्स कभी भी डायरेक्ट नहीं होते हैं. सेल्स ये हमेशा आप जितने रिश्ते बनाए आपके सेल्स, आपको सेल वर्ड ही यूज नहीं करना पड़ेगा. इट्स लाइक इमोशनली इट्स जस्ट डन, इट्स ऑटोमेटिकली हैपेंस. बट आपको वो सेल्फलेस प्रवृत्ति भी लानी पड़ेगी कि भाई मैं इसके साथ नेटवर्क कर रहा हूँ, मैं समीर से अगर रैप बना रही हूँ तो मेरे दिमाग में ये नहीं होना चाहिए कि यार समीर से मैं क्या ले सकती हूँ, समीर से मुझे इतनी ऑर्डर मिल जाएगी. मेरे दिमाग में अगर ये चल रहा है कि समीर से तो मैं इतना बिजनेस ले लूंगी, दैट डजंट वर्क लाइक दैट. आप पहले से अगर एक्सपेक्टेशन रखोगे कि इस आदमी को मुझे नाटली में उतारना है, बट यू नो आपको अगर सेल्स भी करना है, अगर आपके दिमाग में ये टारगेट है कि मुझे समीर के पास 100 करोड़ का ऑर्डर चाहिए, तो मैंने समीर के साथ वो टाइप का पहले रैपो, पहले बी गुड लिसनर. 6 महीना आप समीर को सुनिए, समीर की हर चीज सुनिए. समीर फ्रस्ट्रेटेड है, डिप्रेस्ड है, बच्चों का कुछ हो रहा है, बीवी के साथ झगड़ा और कुछ भी हो रहा है, ही शुड बी द वन टू यू नो हैव दैट ओपन विथ यू एंड देखिए आपके पास कैसे ऑर्डर चल के आता है. बींग अ गुड लिसनर इज ऑलवेज अ यू नो अ बेस्ट टेक्निक, बेस्ट स्किल. बहुत बार कहते हैं कि आप स्मोक करिए साथ में, आप ड्रिंक करिए वगैरह. आई टेल यू ऑनेस्टली समीर, आई डोंट अग्री विद दिस फंडा बिकॉज आई वॉज इन वन ऑफ द ISB सेशन एंड दे सेड दैट यू नो स्मोक टुगेदर डील्स हो जाते हैं, ड्रिंक करो साथ में. सॉरी टू से दिस, इन जीतो आई हैव सीन इंक्लूडिंग गौतम अदादी, वी हैव ऑल दिस फॉर्च्यून 500 कंपनीज एंड जीतो में मैंने हर बड़े को देखा है. अमेरिका में यू नो इसको के चेयरमैन से लगा कि हर जीतो के मेंबर है. सो मैंने नहीं देखा उनको. आई मीन आई हैव नॉट सीन दैट ड्रिंकिंग से कोई डील बनती है या स्मोकिंग से करते हैं. आई टेल यू इट इज अ इमोशनल रिलेशनशिप. And what you bring in on the table, what value you add for the other person. You know, एक रूल है जो हम इंडिया में भी पढ़ाते हैं इस पे, givers get. पहले आपको देना है फिर ही आपको मिलेगा. देना है. Givers get. That is the rule. आज की तारीख में एक बात बताऊं मैं, हर कोई अकेला है. हर कोई अकेला है, you know. किसी के पास कोई, देखिए आप अपनी फैमिली को, हस्बैंड वाइफ, वाइफ को नहीं बताएगा, वाइफ हस्बैंड, क्योंकि उनको लगता है यार ये इज द वर्स्ट,
टू टेल माय प्रॉब्लम. सो ऐसे हालात में बहुत बार जब आप किसी से नेटवर्क करते हो, यू नो समटाइम्स आपको एक आउटलेट चाहिए होता है. नाउ दैट आउटलेट कैन बी समवन जो थर्ड पर्सन है, उसका कोई लेना देना ही नहीं है, बट आपको तो आउटलेट मिल गया, यू नो. सो दिस वर्क्स एक्चुअली. सो दिस इज ऑल गिव एंड टेक. I will add, you are, whether you are able to understand the other person's problem, are you able to listen to the person. See, the high level skills of negotiation, leadership, wo to aana hi hai with time. But this basic human skills and value, which is going to be the game changer, whether you are a winner or no. Absolutely. And last, before I really end, come to the end, now, what is your view on collaboration, on partnership and team building? And, you know, wo ek bahut bada critical element hai for business community. Usme kaise approach kare, you know? Aaj ke time mein akela banda survive kar hi nahi sakta hai. You need to have joint ventures, you need to have partnerships, you need to have collaborations, associations. आपको हाथ में हाथ डालना ही पड़ेगा. पहले की तरह ये नहीं suspicion, अरे ये सारा खाएगा, profit सारा इस मिल लेगा, मैं stakes इसको क्यों दूँ? This doesn't work actually. And बहुत बार you know equity में investment में we see that बंदा आएगा कि भाई you know मैं इसको equity क्यों दूँ? You know investment का rest ही लो. I tell you, these are all deceptive practice because agar aapko successful hona hai, aapke paas paise nahi hai, investment nahi hai, to aapko investor ko stake bhi dena hoga, aap usko interest dene ki baat nahi karenge. But I see nowadays many businesses when they come for equity in the market, they are very unrealistic. And that's why it's not the game of valuations always, you know. It is always about that, how you are mutually justified to each other. So unless you collaborate, unless you partner, and you can have very clear transparency, clarity, aaj ki duniya mein itna kuch advance ho gaya hai. So iske bagair to aap successful ho hi nahi sakte, agla banda kuch nahi kar sakta hai aaj. And let me tell you, every day times are changing. Every day things are changing. Every day competition is increasing. Rat race badh raha hai. तो इस सारे frustrating, depressing, rough times के दरमियान आप अगर कहेंगे कि भाई मैं तो राजा हूँ और किसी की जरूरत नहीं है, प्री बॉस आप अकेले रह जाएंगे, दुनिया बहुत आगे चली जाएगी रफ्तार से. अगर आप किसी का हाथ नहीं थामा, ट्रस्ट मी यू विल बी ऑल अलोन. और जितनी ऊंचाई पे जाता है इंसान, वो उतना ही अकेला हो जाता है. What a fantastic way to end the session. So, Sharmila ji, thank you very, very much for such a crisp and power-packed information session. You know, you have made the most difficult concept of entrepreneurship, succession planning, leadership, negotiation, collaboration, jo ye bade-bade words hai, you have made and explained such user-friendly, commoner language, and that is the actually the you know epitome or the class of a you know renowned, well-known person who works on the ground. So on Sameer, I want to add one thing, especially yes. because all this community, what is hearing today, hum jo ye sare disruptive age mein hai, social media, yes. Facebook, Insta. तो हमने रियलिटी बहुत पीछे छोड़ दिया है और उस लाइक्स पे हम जिंदा है. किसी ने लाइक किया नहीं किया, 10,000 फॉलोअर्स है, फैन है. आई टेल यू, आप इनमें सबसे बाहर निकलिए. सुशांत सिंह राजपूत के मिलियंस फॉलोअर थे. एंड ऑफ द डे क्या सुशांत को एक फ्रेंड ने मिला टू यू नो एक कंधे पे जाके रो सकूं? तो हम सबको ये लाइक्स की दुनिया से बाहर निकलना, ये जो सेल्फ अक्लेम्ड एम्बिशियस यू नो कि अरे इसने मुझे लाइक नहीं किया, मेरे को लाइक्स नहीं मिले, ये यू नो इट्स लाइक अ सुपरफिशियल लाइफ. आप 10,000 1,500 फ्रेंड्स मत जोड़िए इंस्टा पे. आप एक फ्रेंड का हो जिसको फोन कर सके कि ये यू नो मैं चाय पीने आ रहा हूँ, या डायरेक्ट बगैर फोन किए जिसके घर चाय पीने जा सकते हो, कंधे पे रो सकते हो. ऐसे आप चार फ्रेंड जोड़िए, ना कि आप 500, और जिसके साथ यू नो यू कैन ग्रो टुगेदर. बिकॉज बिजनेस और एंटरप्रेन्योरशिप इज नॉट अ लोन जर्नी फ्रेंड्स. ये सब चीजें बहुत हैंड इन हैंड चल, योर फैमिली एवरीथिंग. तो आप इस वर्चुअल वर्ल्ड से बाहर निकलिए, काम के पुरता उसको रखिए. आपको बिजनेस में भी वो बहुत हेल्प करेगा, बट
यू शुड नो मैंने उसको कितना यूज करना है आणि मी किती भारी जातोय त्याच्यातून आपण बाहेर स्वतःला खूप बॅलेन्स ठेवून आपण जर ही जर्नी जर केली तर लाईफ मध्ये यशाची पायरी चढताना कोणत्याच अडचणी आपल्याला येणार नाही हे नक्की. आणि द टॉपिक ऑन विच यू आर मॅडम, आय जस्ट सॉ इन द चॅट कमेंट्स वी हॅव द व्हाईस चान्सलर ऑफ रॉयल ग्लोबल युनिव्हर्सिटी एस पी सिंग सर फ्रॉम गुवाहाटी and we both were on a similar panel a few days back and I was completely on this technology disruption innovation online learning jo aaj ki trend hai of course but sir was exactly talking about these things working with hands being with people and as you also mentioned the communication polite family friends values so I'm really glad Singh sir that you gave time today to attend our session. So Sharmila ji, thank you very much on behalf of the Wellinker Institute of Management, our faculty members, our students and our alumni for sharing your thoughts and insights to the young budding entrepreneurs and of course the parents of these young entrepreneurs, and we hope that this is going to give them a good direction on the way forward as we are getting back to business post the COVID era. So thank you very much madam on behalf of me Samir Karkhanis Yangpo Executive Education also. Thank you very much. Thank you Timir, thank you so much. Thank you to the school and Yangpo Education and my all Jito community, my Jito yes. family all over. Thank you so much for listening to me so patiently. Thank you, and we'll have you soon on the campus. thank you. Looking forward.